आज देखो मैंने अपने बर्ड्स को दिया है ये हेल्दी सॉफ्ट फूड मिक्स। इसे मेरे बजीज और कॉकटेल बहुत शौक से खाते हैं। इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। देखिए हम बनाते हैं। सबसे पहले ले लेना है घी और फिर लेना है मट दाल और चना दाल, मूंग दाल। अब इसमें हम मिलाएंगे पानी मिलाने के बाद इसे 24 घंटे भिगाना है। सुबह में साफ पानी से धो के अपने बर्ड्स को दे देना है। इसको खिलाने के बाद मेरे बर्ड्स की हेल्थ हो गई है बहुत ज़बरदस्त, और इसको खिलाने के बाद बर्ड्स के एग भी हो रहे हैं बहुत मज़बूत। इसको खिलाने के बाद मेरे केज के अंदर हो रही है ज़बरदस्त ब्रीडिंग और बच्चे की हेल्थ भी बहुत अच्छी हो रही है। देखिए मेरे बर्ड्स तो इन्हें बहुत शौक से खाते हैं। और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।